नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। आपकी फरमाइश में मैं आज आपको हल्दी के बारे में बताऊंगा और ये मेरे हल्दी के लिए दूसरा पार्ट है। तो आइए मैं बताता हूं। अगर किसी को बहुत खांसी हो, सर्दी हो या फिर जो है बहुत छाती में बलगम बैठ गया हो, तो उसके लिए ये बिल्कुल आसान है। घर में बनाइए और खाइए। एक ही दिन में आपकी जो है कितनी पुरानी से पुरानी खांसी हो, चाहे कितना पुराना से पुराना जो बलगम जमा हो या छाती भरी हुई हो, सब साफ हो जाएगा सिर्फ एक ही दिन में। तो आइए मैं बताता हूँ करना क्या है। हमारे पास देखिए ये गुड़ मौजूद है, ये देखिए, और ये हल्दी मौजूद है। तो हमें करना क्या है, इसे जो हमें इसमें जो है ये गुड़ को जो है हल्का हल्का बारीक बारीक काट के डालना है इसमें। ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से, ये देखिए। तो इस तरह से हमें करना है और उसके बाद हमें इसमें हल्दी मिलानी है। तो हम इसमें हल्दी मिलाएंगे, तो ज़्यादा मात्रा में हल्दी रहेगी। देखिए, ये देखिए, तो ये हल्दी मिला लिए हैं हम इसमें। अब हमें इसको अच्छे से मिलाना है, स्मैश करना है। ये देखिए, और इसके छोटे छोटे लड्डू बनाने हैं और रात को खाना खाने के बाद सोने से पहले इसके लड्डू को जो है खाना है आपको। और दिन में 2-3 बार इसको खाइए। रात को खाइए, सवेरे तक आपको पता चल जाएगा, बिल्कुल आपके एकदम बिल्कुल जो एकदम नाक खुल जाएगी। ये इस तरह से लड्डू आप बनाइए और इसको खाइए 3 टाइम। और इससे जो है आपके अंदर में अगर कोई बहुत पुराना दर्द शरीर के अंदर मौजूद है, वो दर्द भी गायब हो जाएगा। तो ये मित्रों, हल्दी के प्रति ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।